संसाधन सीमित मात्रा में है, और जब यान शब्द इस्तेमाल होता है तो निश्चित रूप से उसके ईंधन की बात करते हैं, और ये ईंधन एक दिन खत्म होना है अगर इसका समझदारी से प्रयोग ना किया जाए। और ये पृथ्वी केवल हमारी नहीं है, सारे चराचर की है, सबकी हिस्सेदारी इसमें। एक व्यक्ति के रूप में अगर हम देखें तो इसके संसाधनों का प्रयोग हमें मालिक की तरह नहीं, एक ट्रस्टी की तरह करना चाहिए। हम अपनी जीवन शैली को ऐसा बनाकर चले कि अपने आने वाले बच्चों, उनकी आने वाली पीढ़ियों के लिए इस पृथ्वी पर जीना मुश्किल ना हो जाए।